inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. गाइस वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आई होप आप सभी लोग सेफ होंगे। अभी बज रहे हैं सुबह के 11 और आज है 3 जनवरी। तो आज से कॉलेज स्टार्ट होने वाला था, लेकिन मैंने सुबह मैसेज देखा तो ऑनलाइन ही कॉलेज है, तो मैं लेक्चर लेने के लिए रेडी हूँ। मैं 15-20 मिनट लेट हो चुका हूँ क्योंकि थोड़ा सा काम में बिजी था, तो लेट हो गया हूँ। आज का ब्लॉग काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। हम कुछ नया ट्राई करेंगे, कुछ नया चीजें देखेंगे, तो आप वीडियो में बने रहना। मैं मिलता हूँ आपको लेक्चर खत्म होने के बाद। फुल टाइट हो गया हूँ, नाश्ता वास्ता हो गया, नहा वहा लिया सब कुछ, बस लेक्चर लेता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को मिलता हूँ। तब तक के लिए बाय। हाँ तो गाइस ये बज रहे हैं 2:30। फाइनली 2 लेक्चर्स खत्म हो गए हैं। अब आधे घंटे का ब्रेक मिला है लंच के लिए। तो मैंने सुबह ओट्स बस खाए थे नाश्ते में, तो मैं जाके लंच करता हूँ। भाई बहुत जोर की भूख लग रही है, तो मैं जाके लंच करता हूँ, फिर मिलता हूँ आप लोगों से। आप लोग भी लंच कर लो भाई, लंच का टाइम हो गया, तो जाके जल्दी से लंच करो। और एक पिंपल भी हो गया, थोड़ा सा खराब लग रहा है, कोई बात नहीं, तो लंच के बाद मिलता हूँ आप लोगों को। हाँ तो गाइस फाइनली खाना वाना खा लिया है, अब जाके अच्छा लग रहा है। बट एक लेक्चर अभी और बचा है, तो वो अटेंड करना, लेकिन वो स्टार्ट होने में थोड़ा सा टाइम है। तो हम चलते हैं नाना नानी के पास, कुछ बातें करते हैं, फिर जाके लेक्चर लूंगा। और शाम को हम चलने वाले हैं, घर के पास में एक नदी है, तो वहां पे चलेंगे घूमने, क्योंकि पूजा का कुछ सामान भी है, वो विसर्जन करना है, तो वहां पे चलेंगे। तो अभी चलते हैं नाना नानी के पास, उनसे कुछ बातें करते हैं, फिर आके लेक्चर अटेंड करूंगा। फिर उसके बाद मैं जाके भी अपने लेक्चर लेता हूँ, फिर मैं मिलता हूँ आप लोगों को। और भाई गाँव में मम्मी से बात हुई थी, तो वहाँ बहुत ठंड पड़ रही है, कोहरा और फॉग और पूरा दिन बादल। तो भाई यहाँ का मौसम तो काफी अच्छा है। सुबह 7 बजे धूप निकल जाती है, पूरा दिन धूप रहती है। तो मुंबई का मौसम बहुत अच्छा है ठंड के लिए, तो यहाँ पे रहना बहुत अच्छा है। मैं जाके लेक्चर लेता हूँ, फिर मिलता हूँ आप लोगों को। हाँ तो गाइज आज है 4 जनवरी। कल 3 जनवरी को कुछ काम आ गया था, तो मैं यहाँ नदी के पास नहीं आ गया था, तो आज फाइनली आ गया हूँ। और इतनी बार रिटेक ले चुका हूँ कि भाई अंधेरा होने लगा, तो जल्दी से चलते हैं और आपको थोड़ा दिखाते हैं और अपना काम करते हैं जो भी है, और आसपास जो भी है दिखाते हैं थोड़ा सा, और फिर हम चलते हैं इधर से। तो चलो जल्दी से फिर। यही है नदी जो घर के पास में है, तो मैंने विसर्जन वगैरह सामान कर दिया है, और अंधेरा भी हो रहा है। ये जगह भी कुछ अच्छी नहीं है, यहाँ पे हर तरह का काम होता रहता है, इतनी साफ सफाई भी नहीं है। तो हम चलते हैं यहाँ से, और हो सका तो एक दो क्लिप और दिखाऊंगा आप लोग को यहाँ की। तो चलो। हाँ तो गाइज आज का ब्लॉग यहीं पे खत्म होता है। आई होप आप लोग को ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे ही किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू, टेक केयर। I live inside my own world of make